एक हफ्ता कबल कोयटा से पेशावर जाने वाली जाफर एक्सप्रेस पर होने वाले हमले के बाद कोयटा से कराची और कोयटा से पंजाब और पेशावर जाने वाली रेलगाड़ियां छठे रोज भी मुअत्तल रही। तर्जमान रेलवे ने बताया कि ट्रैक की बहाली के लिए गुज़िश्ता रोज सिक्योरिटी फोर्सेज की क्लियरेंस मिलने के बाद ट्रैक की बहाली का काम शुरू कर दिया गया था। इनका मजीद कहना है कि रेलवे इंजीनियरिंग टीम्स जाए वकुआ पर मौजूद हैं, जहां मुतासरा ट्रेन को ट्रैक से हटाने समेत पटरी की बहाली का काम जारी है, जो मुतवक्का तौर पर आज शाम तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। और दूसरी जानब 11 मार्च को जाफर एक्सप्रेस हमले में होने वाले जख्मियों को सिविल अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया है। जाफर एक्सप्रेस और नोशकी में सिक्योरिटी फोर्सेज पर होने वाले हमले के बाद सूबे में सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। मजीद अपडेट के लिए जुड़े रहिए, वाबस्ता रहिए। खुदा हाफिज।